तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे यूट्यूब चैनल टीवी पोल्ट्री फार्मिंग पर। तो दोस्तों, ये हमारा बर्ड आज हो गया है 11 दिनों का, जो काफ़ी अच्छा है 11 दिनों के हिसाब से। और जितना दाना लेना था वो ले रहा है, और वज़न भी उतना ही बढ़ रहा है जितना दिन के हिसाब से बढ़ना था। तो कह सकते हैं इस लाख काफ़ी अच्छा हमारा जा रहा है दिनों के हिसाब से।